नमस्ते, मैं ज्योति आपका स्वागत करती हूँ हमारे अपने YouTube चैनल आई फाइंड माई सेल्फ में। यह मेरा पहला अनबॉक्सिंग वीडियो है। आज हम बॉश ब्रांड के फ्री स्टैंडिंग कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन की अनबॉक्सिंग करेंगे। यह है बॉश का 28 लीटर कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन जिसका मॉडल नंबर है HMB45C453X। इसका कलर है मेटालिक सिल्वर। दोस्तों, बॉश का ये ओवन एक्सक्लूसिवली अमेज़ॉन पर अवेलेबल है। इस बॉक्स के अंदर है माइक्रोवेव ओवन, टर्न टेबल, रोलर रिंग, टॉल वायर रैक, लो वायर रैक, बेकिंग ट्रे, रोटेटरी स्प्लिट, फ्रायर लाइट एंड इंस्ट्रक्शन मैनुअल्स। आइए अब देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है। ये है रोटेटरी स्प्लिट जिसको हम रोटेटरी फंक्शन में यूज़ करेंगे। यह फंक्शन सिर्फ 28 लीटर्स एंड 32 लीटर मॉडल में ही अवेलेबल है। यह है माइक्रोवेव यूनिट। ये बाकी ब्रांड के माइक्रोवेव के कंपैरिजन में थोड़ा बड़ा और भारी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये है हमारा माइक्रोवेव ओवन। इसके अंदर है बाकी की एक्सेसरीज और इसके ऊपर आप ये जो ब्लू कलर की फिल्म देख रहे हैं, ये मेंशन था कि इसको यूज़ करने से पहले हमें हटाना होगा। ये कंपलसरी है। चलिए देखते हैं कि इसकी एक्सेसरीज में क्या क्या है। और हम यहाँ देख सकते हैं इस किट को डैमेज से बचाने के लिए कितने अच्छे से पैक किया गया है। ये है टॉल वायर रैक और ये एसेसरी हम फ्राई लाइट फंक्शन में यूज़ करते हैं। ये है लो वायर रैक। अगेन ये एसेसरी हम फ्राई लाइट फंक्शन में यूज़ करते हैं, बोथ द ब्लैक वंस। ये है ग्लास टर्न टेबल। और उसके नीचे लगाने के लिए रोलर रिंग्स। और ये लास्ट में है हमारी बेकिंग ट्रे। इसके साथ आपको एक इंस्ट्रक्शंस मैनुअल में मिलता है जिसमें आपको रेसिपीज़ के लिस्ट एंड ऑटो प्रोग्राम्ड फीचर के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। और ये है बोरोसिल का स्टार्टर किट जो कि इस ओवन के साथ फ्री मिला है, जिसकी मार्केट प्राइस है लगभग 1500 रुपये, जो कि इस ओवन के साथ बिल्कुल फ्री है। आइए देखते हैं इस किट में क्या है। 0.9 लीटर्स का मिक्सिंग बाउल विद लिड, 0.8 लीटर्स का स्क्वायर डिश विद लिड, 1.5 लीटर्स का राउंड कैसरोल विद लिड और लास्ट में एक छोटा सा वीडियो जिसमें आप रोटेटरी फंक्शन का यूज़ करते हुए देख सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।